अस्सलामुअलैकुम गाइज़, क्या हाल है? ठीक है। आज हमारे पास आई है निसान पिकअप। तो गाइज़ ये गाड़ी क्रैंक हो रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। देखें अभी मैं स्विच ऑन किया और ये इसको मैं स्टार्ट कर रहा हूँ लेकिन ये स्टार्ट नहीं हो रही। तो मैं इसका मसला चेक करता हूँ, फिर आपको इंशाल्लाह शेयर करता हूँ आपके साथ। और गाड़ी के अंदर मसला ये आ रहा था कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। और हमने इसका डेल्को चेंज किया है। ये इसका डेल्को है, ये इसका जो नया वाला लगा है ये डेल्को हमने इसका चेंज किया है और गाड़ी हो गई है स्टार्ट। लेकिन गाड़ी के अंदर जो मसला आ रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। गाड़ी के अंदर मिसिंग आ रही थी। तो हमने इसकी जब टाइमिंग खोली है और टाइमिंग चेक करने के लिए हमने चेक किया तो टाइमिंग बिल्कुल बराबर नहीं थी। गाड़ी के अंदर थोड़ी देर बाद एक मिसिंग आती थी। तो हमने ये भी टाइमिंग इसकी बराबर की है। मैं आपको इसकी टाइमिंग दिखाता हूँ कि कैसे हमने टाइमिंग इसकी सेट करनी है। तो ये आगे इसका जो पहला कट है ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये मैं जूम कर रहा हूँ, ये देखें ये टक है बिल्कुल, ये टक बराबर होगा इसकी कैम के साथ। कैम की डायरेक्शन भी आपको पता लग रही होगी, ये बिल्कुल कैम की टक के साथ बराबर होगा। और दूसरा भी उसके दूसरे कोने में कैम के साथ बराबर होगा। और नीचे वाला टक भी आपको दिखाता हूँ, ये देख रहे हैं नीचे ये निशान है और साथ ही नीचे टक है, चैन के ऊपर वाली साइड पे टक लगा हुआ है। ये तीन हमने बराबर कर दी है टाइमिंग। और जो चौथे नंबर पे जो मेन टाइमिंग है वो पीछे वाली साइड पे आपको टक नज़र आ रहा है, ये वाला, ये टक इसको आपने इसके साथ बराबर करना है। और मेन चीज़ जो मैं आपको बताता हूँ वो ये चीज़ है, ये पुली के ऊपर निशान बने हैं। तो हमने इसको एडजस्ट किया है नंबर 1 पे, एक पॉइंट के ऊपर हमने इसको एडजस्ट किया है। और अभी ये हमने इसकी टाइमिंग इसकी वापस बांध दी है और अब हम इसको वापस फिटिंग करते हैं। और डेल्को लगाया है ये हमने नया वाला, और इसकी टाइमिंग हमने ये सेट की है कट के अंदर। ये नंबर 1 पे हम सेट करेंगे और इसकी फिटिंग करेंगे और फिर इसको स्टार्ट करते हैं। इंशाल्लाह हमारा मसला हल हो जाएगा। गाइस हमने फिटिंग वगैरह सारी मुकम्मल कर दी है, ये इसका टापा वगैरह भी लगा दिया। और अब हम इसके प्लग फिट करते हैं, न्यू प्लग डालेंगे। ये हमने इसके न्यू प्लग लेके आए हैं निसान के ओरिजिनल। तो ये इसका बार कोड भी है। ये हम प्लग इसके नए डालते हैं और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। इंशाल्लाह गाड़ी हमारी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। तो ये हम इसके न्यू प्लग्स डाल रहे हैं। प्लग हमेशा जब भी हम न्यू लेते हैं और इसकी गेज हुई भी होती है, इसको गेज छेड़ने की ज़रूरत नहीं होती वगैरह होगी है प्लग्स की। अब हम कोयले लगाते हैं। ये आ गया 1 नंबर, 2, ये 3 नंबर, मैं आपको इसकी डायरेक्शन भी दिखाता हूँ, ये 4 नंबर। यहाँ से अगर हम कोली से देखेंगे तो ये आपका 1 नंबर इधर आएगा, 1 3 2 4, इसी हिसाब से ये मैंने वायरिंग लगाई है। ये आ गई 1 नंबर, ये आ गई 1, ये वाली आ गई 3 नंबर। तो ये 1 3 2 4। तो अभी हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। स्टार्ट कर। तो गाइस ये गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट हो गई है और ज़बरदस्त स्टार्टिंग है इसकी, बिल्कुल बिल्कुल स्मूथ स्टार्टिंग है। अंदर से भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये बंद करके एक दफ़ा फिर स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट, बिल्कुल स्मूथ स्टार्टिंग है, बिल्कुल बिल्कुल गाड़ी परफेक्ट हो गई है। और एसी ऑन करते हैं इसका, एसी ऑन कर, एसी ऑन करके और आपको दिखाते हैं। देख रहे हैं बिल्कुल कोई इसके अंदर ज़रा भी मिसिंग इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं है। अभी एसी ऑन और गाड़ी बिल्कुल स्मूथ खड़ी हुई है। सो गाइस हमने इसको स्कैनर लगाया हुआ है, ये देखें इसका आरपीएम आपको मैं दिखाता हूँ। इस टाइम एसी ऑन पोजीशन पे ऑफ कर रहा है मैंने एसी, और हम चेक कर रहे हैं तकरीबन 750 आरपीएम बिल्कुल परफेक्ट हो गए हैं। अब एसी ऑन करते हैं और फिर चेक करते हैं। तो ये एसी ऑन पोजीशन पे है और आरपीएम आप देख रहे हैं 8 850 नॉर्मल हो गए हैं। अब हम लाइट्स ऑन करते हैं और इसके ऊपर लोड डाल के ये भी चेक करते हैं। तो अभी हमने लोड डाला हुआ है और देखें आरपीएम बिल्कुल 850 बिल्कुल परफेक्ट आ रहे हैं। तो बाकी भी हम थ्रॉटल की भी रीडिंग हमने चेक किया, बिल्कुल परफेक्ट है, सब कुछ हमने चेक किया परफेक्ट है। अब हम इसकी टेस्ट ड्राइव लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। सो गाइस ये हम टेस्ट ड्राइव पे हैं, इस टाइम टेस्ट ड्राइव पे किसी किस्म का कोई भी झटका वगैरह नहीं है और एक्सेलरेशन भी बिल्कुल परफेक्ट ले रही है गाड़ी। तो जो पहले मसला आ रहा था वो अभी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। और अब हम आपको ये दिखाते हैं। ये देख रहे हैं पहले यहाँ पे गाड़ी जिस टाइम हम खींचते थे तो इसके अंदर एक झटका आता था, लेकिन अभी इस किस्म का कोई भी झटका नहीं है। अब गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट हो गई। तो गाइज़ इंशाल्लाह मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।